खैरपुर और गिरदनवा में तूफ़ानी बारिश का सिलसिला शुरू हो गया है। खैरपुर, कोटडीजी और दीगर इलाकों में बादल जमकर बरसे हैं। नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। मज़ीद बता रहे हैं नुमाइंदा बोल न्यूज़ गुलामुल्लाह सियाल। आज बिल्कुल खैरपुर और गिरदनवा के इलाकों में जो है तेज तूफानी मूसलाधार बारिश का जो सिलसिला है वो शुरू हो चुका है। खैरपुर, कोटडीजी, नारा, ठरी मिरवा और फैजगंज के इलाकों में जो है बादल जमकर बरसे हैं। इस वक्त जो है बारिश का सिलसिला जारी है। आप मेरे कब में देख सकते हैं बारिश के बाद कई नशीबी इलाके जेर आब आ चुके हैं। शहर के गली मोहल्ले, सड़कें तालाब का मंजर पेश कर रही हैं। और मैं आपको बताऊं कि बारिश के बाद यहाँ पर जो है फसल को जो है शदीद नुकसान पहुंचने का खदशा है। फसलों में जो है पानी जमा हो गया है। शहर के कई इलाके जो हैं पानी की जद में हैं। लोगों को आमदोरफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। बारिश शुरू होते ही जो बिजली की फरहमी है वो मुअत्तल हो चुकी है। शहर में जो है निकासी आब का निज़ाम न होने की वजह से सड़कों पर पानी जमा है। शहर है वो जो है तब्दील हो चुका है। इस जो बारिश का जो सिलसिला है वो जो है गुलामुल्लाह सियाल, आपका शुक्रिया।